फरमाकर जिस बात को मिले मेहरबानी फरमाकर कमिश्नर पहुंचा दे तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आप दूसरे साथ गुजरांवाला का कुत्ता जिसकी मसाइल जर्मन सफर है जो कि गुम हो गया है, जिस बात के लिए मेहरबानी फरमाकर कमिश्नर पहुंचा दे। अगर मोहतरम जनाब दूसरे साथ गुजरांवाला का पालतू कुत्ता जिसकी नस्ल जर्मन सफर है जो कि गुम हो गया है, जिस बात को मेहरबानी फरमाकर कमिश्नर पहुंचा दे कानूनी कार्रवाई की जाएगी। हज़रात एक वीडियो लाइन सुने। मोहतरम जनाब दूसरे साथ गुजरांवाला का पालतू कुत्ता जिसकी नस्ल जर्मन सफर है जो कि गुम हो गया है, जिस बात को मिले मेहरबानी फरमाकर कमिश्नर पहुंचा दे। अगर हमारी कार्रवाई के दौरान किसी को कुत्ता बरामद हुआ तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। हज़रात एक वीडियो लाइन सुनें। मोहतरम जनाब दूसरे साथ गुजरांवाला का पालतू कुत्ता जिसकी नस्ल जर्मन सफर है जो कि गुम हो गया है, जिस बात को मिले मेहरबानी फरमाकर कमिश्नर पहुंचा दे। अगर हमारी कार्रवाई के दौरान किसी से कुत्ता बरामद हुआ तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। एक वीडियो लाइन सुने। मोहतरम जनाब कमिश्नर साहब गुजरांवाला का पालतू कुत्ता जिसकी नस्ल जर्मन शेफर्ड है जो कि गुम हो गया है, जिस बात को मिले मेहरबानी फरमाकर कमिश्नर पहुंचा दे। अगर हमारी कार्रवाई के दौरान किसी से वो कुत्ता बरामद हुआ एक चला दो आप स्पीकर नहीं भाई मैं कर ले मैं पूरी मोबाइल पे